पटना में आज महागठबंधन के सम्मेलन ने ही विपक्षी एकता की पोल खोल दी। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की पुण्यतिथि पर आयोजित इस सम्मेलन में मंच पर बैठे नेताओं में आपसी बातचीत तक नहीं हुई। सवाल ये उठ रहा है कि सार्वजनिक कार्यक्रम में आंखें मिलाने से परहेज करने वाले विपक्षी नेताओं के दिल कैसे मिलेंगे। डॉक्टर लोहिया की पुण्यतिथि पर इस सम्मेलन का आयोजन बिहार में महागठबंधन के दलों के बीच एकता का प्रदर्शन करने के लिए किया गया था, लेकिन एक ही मंच पर बैठे आरजेडी नेता तेजस्वी प्रसाद यादव और जीतन राम मांझी के बीच आपसी बातचीत तक नहीं हुई। मंच पर तेजस्वी यादव और जीतन राम मांझी के बीच उपेंद्र कुशवाहा बैठे थे। तेजस्वी की बातचीत उपेंद्र कुशवाहा और दूसरी ओर बैठे मुकेश सहनी से लगातार हो रही थी, लेकिन मांझी ज्यादातर समय चुपचाप बैठे रहे। उनकी थोड़ी बहुत बातचीत उपेंद्र कुशवाहा से तो हुई, लेकिन तेजस्वी से कोई संवाद नहीं हुआ। दरअसल इस सम्मेलन में बिहार में विधानसभा की 5 और लोकसभा की 1 सीट के लिए हो रहे उपचुनाव की तल्खी साफ साफ दिखी। इस उपचुनाव में आरजेडी ने कांग्रेस के लिए लोकसभा और विधानसभा की 1-1 सीट छोड़कर बाकी 4 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं, जबकि जीतन राम मांझी ने नाथनगर सीट पर अपना उम्मीदवार खड़ा किया है। मुकेश सहनी की वीआईपी पार्टी ने भी सिमरी बख्तियारपुर से अपना उम्मीदवार खड़ा कर दिया है। उपचुनाव में महागठबंधन की गाछें खुल गई है। डॉक्टर लोहिया के पुण्यतिथि समारोह में इसका ही नजारा देखने को मिला। पटना के बापू सभागार में हुए इस सम्मेलन में तकरीबन 5000 लोग जुटे। उन्हें जुटाने में भी उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी आरएलएसपी और मुकेश सहनी की वीआईपी पार्टी ने ही ज्यादा मेहनत की। सभागार में बाकी पार्टियों के इक्का दुक्का कार्यकर्ता ही नजर आ रहे थे। उपेंद्र कुशवाहा इस सम्मेलन के संयोजक थे। सबसे ज्यादा मेहनत उन्होंने ही किया।